खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन को दबाइए और UFT न्यूज 24 को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं UFT न्यूज 24। मैं हूं आपके साथ हर्षिता मिश्रा। छतरपुर सटाई रोड स्थित वार्ड नंबर 22 छुई खदान निवासी समाज सेवी राम प्रसन्न शर्मा जी के घर पर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण हुआ। 2 जुलाई से 3 जुलाई तक 2 दिवसीय आयोजन शाम को वर्षा जल के द्वारा ही भोलेनाथ जी का अभिषेक किया गया। आचार्य सतानंद महाराज, सत्य महाराज जी, चित्रकूट धाम वर्तमान स्थान, नागराज मंदिर, उरई कार्यक्रम मोहल्ले वासियों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। सखायो आनवर मत गम्मा अधिको जानि साचा का हमान कजूनी यहाँ